चलिए हम पढ़ रहे थे इमेज फॉर्मेशन, दोनों कर लिए थे, मिरर्स के हमने यूजेस भी कर लिए थे. नाउ मैग्निफिकेशन ऑफ अ मिरर वी आर टू डू. मैग्निफिकेशन वी डिड मिरर फॉर्मूला ऑल्सो दैट वी विल यूज इन न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स. एफ इज इक्वल टू आर बाय टू ऑल्सो वी डिड. मैग्निफिकेशन gives an idea about the size of image. Magnification gives an idea about the size of image. Okay, and it is defined as the ratio of size of image or height of image to the height of object or size of object. So height ya size hum isko lete hain fir h2 over h1. तो ये याद रखिए H1 क्या है, साइज ऑफ हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट्स. वी विल ऑलवेज यूज द सिंबल H1 फॉर दिस एंड H2 विल बी साइज ऑफ इमेज. फॉर्मूला याद रहेगा नहीं रहेगा? H2 अपॉन H1. सो दैट इज मैग्निफिकेशन. डेफिनेशन ऑफ मैग्निफिकेशन, इट इज द रेशियो ऑफ size of image to the size of object. It is defined as the ratio of size of image to the size of object. Now what is the information that we get from magnification? It may be positive, it may be negative also. So hum modulus dal rahe hain ki hum iske value ki baat kar rahe hain, sign ki baat nahi kar rahe. If magnification is equal to 1, that means object and image, they are of same size. Object and image, they will have same size. If magnitude of magnification is less than 1, that would mean that the image is diminished. 0. कुछ है तो इसका मतलब small image बन गई. If it is greater than 1, image will be magnified. It will be magnified. Now what is the information that we get from its sign? अब ये देखिए कि दो ऑब्जेक्ट्स और इमेजेस आर टेकन, उनकी हाइट पॉजिटिव लेते हैं जो अबव प्रिंसिपल एक्सिस. फॉर एग्जाम्पल ऑब्जेक्ट वी ऑलवेज कीप अबव द प्रिंसिपल एक्सिस, आपने देखा. तो इसकी जो हाइट है दैट विल ऑलवेज बी पॉजिटिव. नोट इट डाउन फॉर न्यूमेरिकल्स, इट विल बी यूजफुल. H1 विल ऑलवेज बी पॉजिटिव बिकॉज इट इज ऑलवेज इरेक्ट. It is always kept above the principal axis. Fine. Now image. Image depend karta hai when it is real, when it is inverted, it is below the principal axis. So if the image is real, then your H2 size of image, jo H2 lete hain hum, wo negative hoga. Because real image is inverted, it is formed below the principal axis, and according to sign convention, its height would be negative. But if the image is virtual, which is always erect above the principal axis, so then H2 would be positive. So size of image positive bhi ho sakta, negative bhi ho sakta, depending upon the situation. हाँ दोनों हो सकते हैं. अब इसको put करते हैं यहाँ पे magnification में. So if we are having real and inverted image, so for real and inverted image, what would be the sign of magnification? आपका magnification H2 negative है, H1 positive है, तो magnification क्या हुई? Negative. So if the magnification is negative, that would indicate that the image is real and inverted. And if the image is virtual and erect, ठीक है, then आपका H2 भी पॉजिटिव है, H1 तो पहले पॉजिटिव है, so magnification would be positive in that. So sign of magnification gives some information, the value of magnification gives us some information. तो ये नोट कर लीजिए, न्यूमेरिकल्स में यूज होती है. But let us first of all complete the topics, then we will be doing it. So after reflection of light, this is over.
आफ्टर रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। हाँ, इसका एक और फॉर्मूला नोट कर लो, उसका प्रूफ नहीं करना हमने, मैथमेटिकल सिलेबस में नहीं रहा। फॉर मिरर्स, बोथ द मिरर्स, मैग्निफिकेशन इज ऑल्सो गिवन बाय दिस फॉर्मूला माइनस वी बाई यू। मैग्निफिकेशन डजंट हैव एनी यूनिट, वो तो आप देख ही रहे हो, ठीक है। सो फॉर मिरर्स एनदर फॉर्मूला विल बी यूज, माइनस वी। वी क्या है, वॉट इज वी? डिस्टेंस ऑफ इमेज, इमेज डिस्टेंस, एंड यू इज ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। तो ये माइनस वी बाई यू होगा फॉर अ मिरर। ऑल राइट, फाइन। सो वी हैव डन एवरीथिंग अबाउट मिरर एक्सेप्ट फॉर न्यूमेरिकल्स। सो आफ्टर वी फिनिश द थ्योरी टॉपिक्स, वी विल बी डूइंग न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स, राइट। सो नेक्स्ट टॉपिक आफ्टर रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट इज रिफ्रैक्शन, रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। हाँ, चलो एक क्वेश्चन पूछती हूँ आपसे। टेल मी द केस ऑफ कंकेव मिरर वेयर मैग्निफिकेशन इज माइनस वन। सोचो और बताओ। टेल मी इन विच पोजिशन, फॉर विच पोजिशन ऑफ ऑब्जेक्ट इन कंकेव मिरर आउट ऑफ फाइव केसेस मैग्निफिकेशन इज माइनस वन। नो, सोचो सोचो बताओ। पहले नेगेटिव साइन का मीनिंग क्या है? इमेज शुड बी रियल एंड इनवर्ट। वन का मतलब क्या है? वन का मतलब क्या है? सेम साइज की होगी। तो इन विच केस एट सी, सी वाला केस है वो, इमेज और ऑब्जेक्ट का साइज सेम था और इमेज रियल एंड इन्वर्टेड बन रही। सो फॉर दैट केस, फॉर थर्ड केस व्हेन द ऑब्जेक्ट इज एट सी, मैग्निफिकेशन ऑफ कंकेव मिरर इज माइनस वन। सो दिस वे द कंसेप्चुअल द एमसीक्यूज में भी आप, सो यू हैव टू थिंक एंड अप्लाई द कॉन्सेप्ट। व्हाट इट, लिख लो ये वाला। For which case of concave mirror m is minus one? For which case of concave mirror, short में लिखवा रही हूँ, m will be minus one, तो आप लिखोगे when the object is at C, when object is at C. Next thing is what is the, do you think is the focal length of a plane mirror? Plane mirror की focal length कितनी होगी? Yes. Focal length of a plane mirror is infinity. Focal length of a plane mirror is infinity and hence radius of curvature is also infinity. Focal length and radius of curvature of a plane mirror are infinity. ये MCQs के point of view से बता रही हूँ कुछ question. And what is the magnification of a plane mirror? Now think and tell me. What will be the magnification of a plane mirror? साइन के साथ बताओ। माइनस वन कितना? प्लस वन। साइन बताना है, प्लस वन। प्लस मीन्स प्लेन मिरर फॉर्म वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज, वन मीन्स ऑफ सेम। तो फॉर प्लेन मिरर मैग्निफिकेशन इज प्लस वन, ठीक है। राइट वन क्वेश्चन, स्मॉल क्वेश्चन एंड होम असाइनमेंट, यू विल थिंक अपॉन एंड वी विल डिस्कस इट ऑन फ्राइडे। लिखिए क्वेश्चन। अ प्लेन मिरर, ये प्लेन मिरर है, ये लाइट को ऐसे रिफ्लेक्ट कर रहा है, ठीक है, ये इंसिडेंट रे, दिस इज रिफ्लेक्टेड। अ प्लेन मिरर इज टर्न्ड थ्रू एन एंगल थीटा। अ प्लेन मिरर इज टर्न्ड थ्रू एन एंगल थीटा, ऐसे इसको टर्न कर दिया हमने इतने एंगल के थ्रू। What is the angle through which reflected ray turns? You have to get an idea about it. What is the angle through which reflected ray will turn? Incident ray same leni. Bracket में लिख लो, incident ray same. Incident ray यही है, mirror को rotate कर दिया, reflected ray भी आपकी turn हो जाएगी। कितने angle के through turn होनी, ये angle आप पर है, ठीक है। So think about it, use some geometry, mathematics in it, and then you will be able to prove. Right? Refraction of light. Refraction of light.
Now, as an example, suppose you have a glass full of water, half full of water. You dip a pencil in it. तो क्या वो पेंसिल आपको बिल्कुल ऐसे कैसे दिखती है, कोई चेंज लगता है उसमें? व्हाट चेंज? बेंट. इट अपीयर्स टू बी बेंट एंड शॉर्ट आल्सो. दैट इज बिकॉज ऑफ रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट. पेंसिल अपीयर्स टू बी बेंट एंड शॉर्ट एट द वाटर सर्फेस. जहां से वाटर सर्फेस स्टार्ट होता है वहां से बेंट लगती है. ठीक है, तो ये पेंसिल है इस तरह से. तो इट अपीयर्स टू बी बेंट एंड शॉर्ट because of refraction of light. Fine. A coin kept in bucket containing water appears to be shallower than its actual depth. Agar swimming pool, aap bahar se swimming pool ko dekh rahe ho, aapko lagta hai zyada deep nahi hai. It appears to be shallow, but when you go inside it's quite deep. So all these effects are due to refraction of light. So transparent medium chahiye hota hai uske liye, like air, water, glass. ऐसा मीडियम चाहिए होता है रिफ्रैक्शन के लिए. ठीक है, तो उसमें क्या होता है कि रे ऑफ लाइट बेंड्स व्हेन इट पासेस फ्रॉम वन मीडियम टू अनदर मीडियम. दिस इज कॉल्ड रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट. तो लिखो डेफिनेशन रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, उसका डायग्राम बनाते हैं. डेफिनेशन लिख लो पहले. द बेंडिंग ऑफ लाइट रे व्हेन इट पासेस फ्रॉम one medium to another medium. Bending of light ray when it passes from one medium to another medium. Yes, Rishid. Good morning, ma'am. Good morning. मैम अभी आपने एक क्वेश्चन लिखवाया था ना, अ प्लेन मिरर इज टर्न्ड थ्रू एन एंगल थीटा. मैम वो एक बार रिपीट कर दो. अ प्लेन मिरर इज टर्न्ड थ्रू एन एंगल थीटा. व्हाट इज एंगल थ्रू व्हिच द रिफ्लेक्टेड रे टर्न्स? What is the angle through which reflected ray turns? Incident ray same होनी चाहिए आपको. So refraction of light is bending of a light ray when it passes from one medium to another medium. ठीक है, तो suppose कर लो this is our medium one, any ABC medium. This is another medium two. This is our ray of light incident on it. So this ray will be called incident ray, and we draw normal at the point of incidence. Again, angle between incident ray and normal is called angle of incidence. ये बना लिया. So now ये इसका original path होना चाहिए था, but because of different speeds of light in different media, on suppose ये एक denser medium में आ गई. अभी हम define करेंगे denser क्या होता है. तो ray will bend towards the normal. अगर ये रेरर मीडियम में आ गई है, इट विल बेंड टू अवे फ्रॉम द नॉर्मल. तो वो भी लिख लो. व्हाट इज रेरर मीडियम एंड व्हाट इज डेंसर मीडियम. रेरर को ऑप्टिकली रेरर भी बोलते हैं, अकेला रेरर बोल सकते हो. ऑप्टिकली रेरर, ऑप्टिक्स इज ब्रांच ऑफ फिजिक्स दैट डील्स विद लाइट. ऑप्टिकली एंड ऑप्टिकली डेंसर मीडियम. Optically rarer medium and optically denser medium. Suppose you are given two media. Refractive index पता है आपने कभी किया define? वो भी देख लो. Refractive index हम डिनोट करेंगे इसको म्यू से. दिस इज म्यू. प्लीज इसको एम नहीं बनाना, एम डाल देती हूँ. वही सिंबल है जो मैग्नेटिक इफेक्ट्स में हमने म्यू नॉट का यूज किया था, वही वाला म्यू. एम नहीं है ये, ऐसा बना देते हो आप. सो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इज द रेशियो ऑफ स्पीड ऑफ लाइट इन द एयर टू द स्पीड ऑफ लाइट इन द मीडियम. Speed of light in any medium. हाँ जी, air और vacuum एक ही बात. Air का refractive index one नहीं होता. So speed of light in air divided by speed of light in medium. ये refractive index होता है.
डू यू नो व्हाट इज द स्पीड ऑफ लाइट इन एयर? और उसका सिंबल लेते हैं सी, ठीक है ना. स्पीड ऑफ लाइट इन एयर का सिंबल वी ऑलवेज यूज सी, एंड वी नो दैट इट्स वैल्यू इज 3×10⁸ मीटर पर सेकेंड. सो स्पीड ऑफ लाइट इज मैक्सिमम इन द एयर, मैक्सिमम एयर में है. और किसी भी मीडियम में, वाटर में, ग्लास में जाएगी तो कम ही होगी, डेंसर है वो इससे, ठीक है. सो इट इज द रेशियो ऑफ स्पीड ऑफ लाइट इन एयर टू द स्पीड ऑफ लाइट इन अ मीडियम. यूनिट बताओगे इसका? व्हाट विल बी द यूनिट ऑफ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स? स्पीड ओवर स्पीड कैंसिल हो जाएंगे, नो यूनिट. लिख लो, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हैज नो यूनिट. रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हैज नो यूनिट. एग्जाम्पल, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ एयर इज 1. रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ एयर इज 1. देन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ये, इसको ऐसे प्रोनाउंस करते हैं, वाटर. रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर विद रिस्पेक्ट टू एयर, मेन हम इसका बता रहे हैं. बट रे कहां से आ रही थी? एयर में से आ रही थी. विद रिस्पेक्ट टू एयर, वाटर में आ रही है एयर से. तो हम ऐसे सिंबल यूज करते हैं, इसको लिख लो. प्रोनाउंस कैसे करेंगे? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर विद रिस्पेक्ट टू एयर, विद रिस्पेक्ट टू एयर, ठीक है. और इसकी वैल्यू है 4/3, 1.3. तो एयर का 1 है, वाटर का 1.3 रिफ्रैक्टिव इंडेक्स. दो एग्जांपल लर्न करने हैं बस आपने, वाटर और ग्लास के, बाकी आपको गिवन होंगे. सेम वे हाउ कैन यू प्रोनाउंस दैट ग्लास, जी ग्लास है. दिस इज रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास विद रिस्पेक्ट टू एयर. तो उसकी वैल्यू है 3/2, 1.5. उससे अब थोड़ा और ज्यादा, एयर का 1 था, वाटर का 1.3 है, ग्लास का 1.5 है. हैव अ लुक एट दीस थिंग्स फर्स्ट. या तो के डाउट विद रिस्पेक्ट टू WRT is with respect to. Fine. अब देखते हैं, अब रेयरर मतलब डेंसर मतलब दो मीडिया को कंपेयर कर रहे हैं. सपोज यू आर गिवन एयर एंड वाटर, किसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स स्मॉलर है? एयर का. सो रेयरर मीडियम इज अ मीडियम हैविंग स्मॉलर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आउट ऑफ अ पेयर ऑफ मीडिया गिवन. आपको हमेशा दो मीडियम में से डिसाइड करना. सो इफ यू आर टेकिंग एयर एंड वाटर, देन एयर इज रेयरर मीडियम, वाटर विल बी डेंसर. But if you are taking water and glass, then water will be rarer and glass will be denser. So it depends upon what pair you are taking. So out of air and water, air will be rarer medium. Or water, jiska higher refractive index hai, water will be denser medium. So likho definition, optically rarer medium ki definition kya hai? It's a medium having smaller value of refractive index. It's a medium having smaller value of refractive index out of a pair of media given. Out of having smaller refractive index out of two media given, yeah, out of a pair of media given. Out of a pair of media given. And optically denser mein likho, it's a medium having higher
value of refractive index. It's a medium having higher value of refractive index out of a pair of media given. Out of a pair of media given. ठीक है, तो एग्जांपल लिख लो. आउट ऑफ एयर एंड वाटर, एयर इज रेयरर, वाटर इज डेंसर. एक एग्जांपल लिख लो, सफिशिएंट है. आउट ऑफ एयर एंड वाटर, एयर विल बी रेयरर एंड वाटर विल बी डेंसर. नाउ रिफ्रेक्शन ऑफ लाइट आपने जहां पे लिखा है वहां ये दो डायग्राम बना सकते हो. दिस इज मीडियम वन, मीडियम टू. ये सपोज कर लो रेयरर है एंड दिस इज डेंसर. इंसिडेंट रे. So according to the rule, if a ray is entering from rarer to denser medium, it will bend towards the normal. Original direction ये होती, but ये normal की तरफ bend हो जाएगी. This bending is called refraction of light. So this ray is refracted ray. And angle that it makes with normal is angle of refraction. देखो angle of reflection का भी symbol आ था, refraction का भी आ रहा है. But you have to distinguish. और दूसरा रूल क्या है? If the ray is going from denser to rarer medium, yes, it goes away from the normal. पहले ये direction का मतलब है ये incident ray. This is your incident ray. It is going towards the interface, separating two media. ये क्या है? वो बाउंड्री जो दो मीडिया को सेपरेट कर रही है, इंटरफेस जो दोनों मीडिया को सेपरेट कर रहा है. तो ओरिजिनल डायरेक्शन ये होती, बट व्हेन इट गोज फ्रॉम डेंसर टू रेयरर मीडियम इट बेंड्स अवे फ्रॉम द नॉर्म. ये नॉर्मल से अवे जानी चाहिए, अपने ओरिजिनल पाथ से अवे जानी चाहिए. सो दिस इज योर रिफ्रैक्टेड रे एंड द एंगल दैट इट मेक्स विद नॉर्मल इज एंगल ऑफ refraction. So these two diagrams are indicating refraction of light. These two diagrams are indicating refraction of light. हाँ जी, लॉस भी क्लियर है. रिफ्रैक्शन क्या होती है? बेंडिंग होती है लाइट रे की व्हेन इट पासेस फ्रॉम एयर टू वाटर या फ्रॉम वाटर टू ग्लास, फ्रॉम वन मीडियम टू अनदर मीडियम. शुड आई रब? Next is laws of refraction. There are two laws of refraction of light. एक तो बिल्कुल वैसा ही है, incident ray, refracted ray, normal all lie in the same plane. एक तो वही है, incident ray, refracted ray, normal all lie in the same plane.
तो फर्स्ट लॉ लिख लिया आपने, द इंसिडेंट रे, द नॉर्मल, द रिफ्रैक्टेड रे, ऑल आर कोप्लेनर, ऑल लाई इन द सेम प्लेन. सेकेंड इज स्नेल्स लॉ. सेकेंड जो लॉ है रिफ्रैक्शन का, उसको कहते हैं स्नेल्स लॉ. व्हाट डज इट से? दैट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वन मीडियम विद रिस्पेक्ट टू द अदर is ratio of sine of angle of incidence to the sine of angle of. मैं पहले लिख रही हूँ formula, उसको बस words में हम state कर देंगे. Ratio of sine of angle of incidence to the sine of angle of refraction is a constant and is equal to refractive index of one medium with respect to the other. Refractive index को तो बोलने ही हमने ऐसे है, एक medium का with respect to the other. और ये क्या है, जैसे हमने लिखा उसको words में बोल दिया. Ratio of sine of angle of incidence, ये formula actually, to the sine of angle of refraction is a constant and is equal to refractive index of one medium with respect to the other. चलो लिखो इसकी statement. Second law of refraction is Snell's law, which states that the ratio of sine of, जब sine को words में लिखते हैं तो हम लिखते हैं sine ऐसे, तो स्टेटमेंट में इसको एस आई एन ई लिखना. द रेशियो ऑफ साइन ऑफ एंगल ऑफ इंसिडेंस, द रेशियो ऑफ साइन ऑफ एंगल ऑफ इंसिडेंस टू द साइन ऑफ एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, द रेशियो ऑफ साइन ऑफ एंगल ऑफ इंसिडेंस टू द साइन ऑफ एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, रिफ्रैक्शन FRAC is a constant, is a constant and is equal to, words में ही लिखना है, and is equal to the refractive index of one medium, refractive index of one medium with respect to the other, with respect to the other is equal to refractive index of one medium with respect to the other. So ye formula likh lo, mu is equal to sin I over sin r, right? Let's write a numerical, small numerical on this. Write down. Calculate the speed of light in glass. Calculate the speed of light in glass. If the refractive index of glass, if the refractive index of glass with respect to air is 3/2. वैसे मैंने आपको कहा ये लर्न ही कर लो. इफ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास, ये मतलब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास विद रिस्पेक्ट टू एयर इज 3/2, देन व्हाट इज द स्पीड ऑफ लाइट इन ग्लास? वी ऑलरेडी नो द स्पीड ऑफ लाइट इन एयर, सो विच फॉर्मूला वी विल बी यूजिंग? बेसिक डेफिनेशन ऑफ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, म्यू इज इक्वल टू सी बाय वी. So V is equal to C by mu, 3 into 10 raised to power 8 over 3 by 2. 2 into 10 raised to power 8 meter per second. कम हुई कि ज्यादा हुई? कम हो गई. तो क्योंकि ग्लास डेंसर मीडियम था इसलिए लाइट की स्पीड उसमें कम हो गई. हाँ, वाटर में 2.25 into 10 raised to power 8. इससे ज्यादा है. तो कमेंट लिख लो यहां पे, बिकॉज ग्लास इज डेंसर मीडियम सो स्पीड ऑफ लाइट डिक्रीजेस इन ग्लास. एयर में थी 3 × 10⁸, ग्लास में कितनी रह गई? 2 × 10⁸, कम हो गई काफी. And why I made you do this question?
so that I can tell you the cause of refraction of light. Different speeds of light in different media is the reason of refraction of light. क्यों लाइट बेंड होती है? क्योंकि ये जब डेंसर मीडियम में एंटर करती है तो स्लो डाउन हो जाती है, इसकी स्पीड कम हो जाती है, और रेयर मीडियम में जाती है तो फास्ट हो जाती है, इसकी स्पीड इंक्रीज हो जाती है, रिवर्स. तो लिखो, व्हाट इज द कॉज ऑफ रिफ्रैक्शन, व्हाट इज द कॉज ऑफ रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट. कॉज ऑफ रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, different speeds of light in different media, different speeds of light in different media. Medium का plural media use कर रहे हैं, ठीक है? तो हर medium में light की speed different होती है, that is the reason of bending of it. Is that okay? कोई doubt है तो पूछ लो. So see today's lecture. If you have any doubts, you can ask.